जब भी मैंने ये बताने की कोशिश की मैं कैसा महसूस कर रहा हूँ या किस बारे में ज्यादा सोच रहा हूँ, तुम्हें हमेशा लगा कि मैं तुमसे बहस कर रहा हूँ या झगड़ा चाहता हूँ, पर मैं सिर्फ चाहता था कि तुम समझो कि मुझे कैसा महसूस हो रहा है।